तो अस्सलाम वालेकुम गाइस, की हाल चाल ने गाइस। 8 बजे का टाइम। तो ये मैंने पाइप चलाया, ये 3 गाड़ी। अब इनकी मैं करने लगा हूँ वॉश। ठीक है, ये अंदर से काफ़ी खस्ता हालत है। ऑटो है सुजुकी की, बड़ी अच्छी गाड़ी। पेट्रोल माइलेज इसका 16-17 किलोमीटर है। पेट्रोल माइलेज पे अच्छी गाड़ी है। तो ये अभी मैं धो के आपको दिखाता हूँ। ठीक है, तो ये गाड़ी है सुबह फर्स्ट टाइम। ये 3 गाड़ी। तो ये गाइस गाड़ी हो गई, गाड़ी साफ़ हो गई। अभी वो 2 हैं, अभी ये 2 गाड़ी ये भी हो गई। बाहर से इंटीरियर